देवरी से इतना दूर क्या मैं वाटरफॉल पे ये देखने आया था क्या? तो हम लोग चढ़ने लगे वाटरफॉल के वर्ती। नेचर से भरपूर है अपने देश की धरती। मैं बोला आराम से चढ़ वरना हॉस्पिटल में हो जाएगा भर्ती। पहाड़ चढ़ते वक्त हमें आया तेज पसीना, पर ये भाई यहाँ पर आके धो लिया अपने पाप वाला पसीना। इतना सुनते ही भाई तो हो गया नगीना, लेकिन ये भाई तो फंस गया डियर। अब कैसा लगेगा गियर? यहाँ से देखा तो फट्टी के मारे मुझे लगा डर। ये भाई तो था कापी वाला निडर, पर चुना कोटा का नजारा हमको बहुत ही भाया। सबने मिलके यहाँ पर नहाया, फिर हमको कॉल आया हसीना का, ज्यादा कुछ नहीं रिचार्ज करवा ले, सिम बंद कर दूंगी बोली। साला इसके चक्कर में तेजी से धड़कने लगा मेरा सीना। इसी बात पर न्यू वीडियो लेके आएंगे। आप कमेंट शेयर नहीं करेंगे तो हम कैसे आगे जाएंगे।